ग्राम वधू की विदा। विदा की घड़ी है कि ढप ढप ढपा ढप बही जा रहे ढोल के स्वर पवन में। वधू भी जतन से सजाई हुई सी, लजाई हुई सी, पराई हुई सी खड़ी है सदन में। कि घूंघट छिपाए हुए चांद को है न जग देख पाता, कि घूंघट छिपाए हुए चांद को है न जग देख पाता। मगर लाज ऐसी कि पट ओट में भी पलक उठ न पाते। हृदय में जिसे कल्पना ने बसाया, नयन देखना चाहते हैं उसी को। मगर जो सदा भ्रंग सी डोलती थी कि पट ओट में भी लजाकर वही दृष्टि भू पर पड़ी है। विदा की घड़ी है, विदा की घड़ी है, सब गांव भर की बड़ी भीड़ की भीड़ आकर जुड़ी है। रुंधे कंठ मंगल भरे गीत गाते, धड़कते हृदय धीर धीरज बंधाते। कि गृह कांच के खुरदुरे से नरम हाथ ढक ढक ढपक ढकक ढोलक बजाते। सहेली सखी घेर कर बैठ जाती, कभी है हंसाती कभी है रुलाती। निकट खींच चाची बुआ भाभियां अंक में भींच लेती। नए रीति व्यवहार की तीज त्योहार की सीख देती। वयोवृद्ध ममता लुटा जा रही है, न कुछ बोल पाती। किसी की कुंवारी सिसकती हुई हिचकियों के निकट मुंह नहीं खोल पाती। अधर पर वचन सांत्वना के उमड़ते, मगर अश्रु की बाढ़ में डूब जाते। कि नौका किसी के सहारे किसी दूसरे ही किनारे मुड़ी है। लुटी प्राण की गांठ की संपदा जब तभी गांठ जाकर किसी की जुड़ी है। विदा की घड़ी है, विदा की घड़ी है कि धड़कन किसी के हृदय की बढ़ी है। कभी तो नए के लिए है कुतूहल, कभी है विगत के लिए प्राण चंचल। कभी हाथ का कंगना है सुहाता, कभी हाथ का कंगना है सुहाता, कभी अंगना का घरौंदा बुलाता। कभी सोहता है चरण की घटा पर लुटा सा, तले लौटता सा मुहावर। सघन आम की डाली में एक ही पैर से पेंग भरना कभी याद आता। कभी बिन वजह ही खनकते कड़े, छनछनाते छड़े, पैजिनी की चमक, झूमरों की झमक, गेहूं कंठ में हंसुलिया का दमादम दमकना लुभाता। कभी घूम जाते हुए दिन कि मन झूम जाता। सहेली सखी संग अमराइयों बीच छिपता छिपाता। नैन मूंदता दौड़ छूता छुआता। कभी गुनगुनाता हुआ थपथपा छेजियों को नचाता। कभी उंगलियों से नई सिंदूरी मांग छूकर हृदय में अजब बात होती। कभी मन यकायक उम्र से अधिक प्रौढ़ गंभीर अवसाद में डूब जाता। कभी सुख कभी दुख, कभी हर्ष से गर्व से शीश उठता। कभी टूटता मन कि जब छूटता नेह का गेह सम्मुख। कभी तन हृदय प्राण मस्तक सभी अंग प्रत्यंग हैं, डूब जाते स्वप्न में अधर पर स्वयं आ थिरकती किसी गीत की कुछ कड़ी है। नैन में कभी आंसुओं की लड़ी है, विदा की घड़ी है, विदा की घड़ी है, विदा हो रही है। सुबह का समय है, दिवस बहुत खुश है। निशा रो रही है कि शबनम ढुलक कर किसी फूल की पंखुड़ी धो रही है। कली जो अभी ही बनी फूल थी, कली जो अभी ही बनी फूल थी, आंसुओं में नहा ली। कहीं दूर से आ पवन पंथ ने बाहुओं में उठा ली। किरण ने उतर स्वर्ण गहने चढ़ाए, बिखर धूप ने शॉल ऊनी उड़ाए। तनिक झुक झमक डाल ने मुक्ति पाली, लता कुंज ने झूम ताली बजा ली। कि डाली पवन के चरों ने उठा ली, चलो लो चली अब कली, चलो लो चली अब कली। भृंग बोला, चमन ने कली की विदाई मना ली।
मगर ये कली से किसी ने ना पूछा, मगर ये कली से किसी ने ना पूछा उसे चाहिए क्या। किसी ने ना देखा कहाँ की कली है, कहाँ पर खिली है, कहाँ जा रही है, किसे अब मिली है। वहीं शोल की डाल पर शीश धुनता हुआ भृंग बोला, सुना था कि दुनिया बड़ी ही सदैव है, मगर ये किसी ने न सोचा न समझा कि कोमल कली का सुकोमल हृदय है, कि जो किसलियों के दलों में पली, ओस के मोतियों में नहाई धुली, नील नीलम भ्रमर वंशियों में धवल नींद जिसकी खुली, स्वर्ण की रश्मियों की मृदुल थपकियों में जिसे रूप रस गंध सुषमा मिली। हिरकों की कनी सी कली वो खिली, पर न उसको पता जा रही वो कहाँ, पर न उसको पता जा रही वो कहाँ। ज्ञात उसको नहीं खेत खलिहान, घर द्वार की कल्पना तो बहुत पूर्व ही भुखमरी बेबसी की कठिन क्रूरतम लौह की मुट्ठियों के तले मिट चुकी, चूर्ण सी पिस चुकी। पर कली को हृदय भी अजब है मिला, पर कली को हृदय भी अजब है मिला। सोचती वो नहीं है कि दूल्हा गुनी या धनी या किसी साहजी का ऋणी है। कली को हरित हिरकों की कनी को न चिंता कभी, वो किसी देवता के दमकते मुकुट में जड़ी जा रही है कि यह धूल की गोद में जा पड़ी है। विदा की घड़ी है।